मस्त एकदम ओके गुड इवनिंग चलो स्टार्ट करें बाबू साथ में उसने बात किया फाउंडर ने कहा पूछ लेना ओके तो सुबह में हम लोगों ने सोशल इंटरनेशनल के बारे में पढ़ा है मतलब सब लिख के देने का बाकी है बराबर है ना ठीक है सो राइट डाउन एवरीवन राइट डाउन राइट डाउन क्रिटिकल एंगल डायग्राम के नीचे लिखेंगे सबसे पहला क्रिटिकल एंगल ब्रैकेट में क्रिटिकल एंगल ब्रैकेट में आई सब फिक्स ही ब्रैकेट में आई सब फिक्स ही क्रिटिकल एंगल ब्रैकेट में आई सब फिक्स ही राइट ऑफ एंड एंगल ऑफ इंसिडेंस एंड एंगल ऑफ इंसिडेंस इन डायरेक्शन मीडियम एंड एंगल ऑफ इंसिडेंस in a denser medium for which an angle of incidence in denser medium for which angle of refraction I repeat for which angle of refraction is a right angle is a right angle in a rarer medium is called critical angle to kya likha beta bolo An angle of incidence in denser medium for which angle of refraction in rarer medium is right angle. मतलब इसका right angle in rarer medium is called critical angle. बराबर है ना? ये critical angle का definition हो गया था. Now adding डालों total internal reflection. Adding डालेंगे total internal reflection total internal reflection and right up na main angle ko to phenomena hai na wo hai na angle ko hota hai to likhenge kya hai total internal reflection kya hai to hum likhenge When a ray of light passes from denser medium
2 level medium, when a ray of light passes from a denser medium to a level medium and angle of incidence and angle of incidence is more than critical angle and angle of incidence is more than critical angle is more than critical angle then no refraction takes place then no refraction takes place then no reflection takes place only reflection takes place only reflection takes place only reflection takes place full stop continue this phenomena is called total internal reflection this phenomena is called total internal reflection then total internal reflection okay next heading dalo conditions for total internal reflection conditions for total internal reflection conditions for total internal reflection and write down first point a ray of light should pass from denser medium to rarer medium a ray of light should pass from denser medium to rarer medium mujhe path batao डेंसर से रेडर इनटू रेडर से डेंसर में पास होगा तो क्रिटिकल एंगल नहीं होगा क्या क्यों नहीं होगा बोलो क्यों नहीं होगा बिकॉज व्हेन अ रे ऑफ लाइट पासेस फ्रॉम रेडर मीडियम टू डेंसर मीडियम दैट एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन इज ऑलवेज लेस देन एंगल ऑफ इंसिडेंस always less than angle of incidence for angle of incidence ka value 90 possible nahi hai so angle of refraction 90 to possible nahi na ho hi nahi sakta iske liye maine kya condition ki light should pass from denser medium to rarer medium second condition angle of incidence should be more than critical angle angle of incidence should be more than critical angle नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे एप्लीकेशन ऑफ टोटल इंटरनल
क्या लिखा बेटा बोलो? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। देखो एप्लीकेशन में पहले एप्लीकेशन। अच्छा कभी आप लोगों के साथ ऐसा हुआ है कि आप सब दोपहर के टाइम पे फोर व्हीलर से हाईवे से किधर को जा रहे हैं, उसके इधर कहीं नहीं दिखाई देता ऐसा, क्योंकि अपने इधर लोकल में तो पूरा हमेशा ट्रैफिक जाम ही रहता है। पर ऐसा हाईवे पे निकलेंगे, दूर दूर तक हाईवे पे कोई गाड़ियां नहीं है, और मोस्टली दोपहर का टाइम होना चाहिए, 12 से 2 के बीच में ऐसा कुछ टाइम होना चाहिए। तो हम फोर व्हीलर में ऐसा जाते रहते हैं और हमको आगे ऐसा लगता है कि रोड पे उधर आगे पानी गिरा हुआ है, देयर इज वाटर ऑन द रोड ऐसा लगता है हमें। और थोड़ा और आगे जाते हैं ना, ये तो पानी था, अभी क्या हो गया, पानी गायब हो गया। गेटिंग दिस? एक्चुअली हमारे माइंड पे एक फॉल्स इंप्रेशन फॉर्म होता है कि देयर इज वाटर ऑन द रोड। मोस्टली रोड का मैंने एग्जांपल क्यों बोला, एक्चुअली बेटा ना दिन के समय एकदम वार्म हो जाता है ना ऑल्सो, इसके लिए दिन के समय दोपहर के आसपास का टाइम बताया मैंने आपको। आप रेगिस्तान में चले जाओ, डेजर्ट्स में, वहां पे ऐसा दिखता ही रहता है बेटा, डेजर्ट्स में बहुत ज्यादा दिखता है, बिकॉज सैंड बहुत ज्यादा वार्म हो जाता है ना, तो हमारा सराउंडिंग का एयर बहुत रेयर हो जाता है। और इसको हम लोग बोलते हैं मिराज, मतलब एक फॉल्स इंप्रेशन का फॉर्म होना ऑन द माइंड इज कॉल्ड मिराज। वो क्यों फॉर्म होता है, उसके पीछे का रीजन क्या है, देखते हैं जरा सब लोग ध्यान से। मिराज इज वन ऑफ द एप्लीकेशन ऑफ टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। देखो क्या है, फर्स्ट एप्लीकेशन इज मिराज, फर्स्ट एप्लीकेशन इज मिराज। क्या मिराज है देखो सर, प्लीज ध्यान देखो ध्यान से। सैनिटरी ड्यूरिंग द डे, सनरेज तो सब तरफ जाएंगे ना बेटा, यस। अब पॉइंट ऐसा है, कोई बोल रहे हैं बीच में, ड्यूरिंग द डे ऑल सरफेस बिकम्स वेरी वार्म। इफ ऑल सरफेस बिकम्स वेरी वार्म, तो उसके सराउंडिंग में जो एयर का लेयर्स है, हम यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स बना सकते हैं एयर का। देयर आर सो मेनी डिफरेंट लेयर्स ऑफ एयर। और ये जो लेयर्स है एयर के, वो जैसे जैसे ऊपर जाएंगे, इट बिकम्स medium becomes denser. क्यों denser? देखो जो all surface के contact में layer है air का, वो बहुत ज्यादा गर्म हो जाए, उसके ऊपर वाले से comparison थोड़ा कम warm होगा, थोड़ा और कम और कम और कम, मतलब जैसे सब ऊपर जाएंगे ना, medium या जो air का layer सब cool होता जाए, और अर्थ सरफेस के कांटेक्ट में सबसे ज्यादा वार्म रहेगा, बिकॉज अर्थ सरफेस इज वेरी वार्म। जब ऐसा फील करना तो दोपहर में 12 बजे के आसपास बिगर झूठे चप्पल का रोड पे निकल के देखो, मजा आएगा। और खासकर जो डांबर वाला रोड रहेगा, कॉन्क्रीट वाला रोड पे इतना नहीं, बट डांबर वाले रोड पे जाके देखो, ज्यादा चलती है तो छाले भी आ जाएंगे पैर। वार्म रहता है ना बेटा हमारा अर्थ सरफेस, उसके कॉन्टेक्ट में जो एयर का लेयर रहेगा वो भी क्या हो जाएगा, वार्म हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। और जिससे जो ऊपर ऊपर जाएंगे उसकी गर्मी कम होती जाएगी, कूल होता जाएगा। अपने मराठी में एक वर्ड बोलते हैं ना, एक लाइन बोलते हैं ना, ठंडगार। जो ठंडा होगा वो गार होगा, डेंस होगा, हैवी होगा, बराबर है कि नहीं? तो जैसे जैसे ऊपर जाएंगे ब्रिडेट क्या होता जाएगा, डेंस, और नीचे आएंगे तो ब्रिडेट क्या होता जाएगा, रेयर। अब समझो एक रे ऑफ लाइट सनसेस ट्री पे इंसिडेंट हुआ, वो ट्री के अंदर तो जा नहीं सकता, जो हमारे लिप्स वगैरह है वो ट्रांसपेरेंट थोड़ी ना है, तो वहां से क्या होगा बेटा बोलो, रिफ्लेक्ट। जब वो यहाँ से रिफ्लेक्ट होके ऐसा आएगा, रिफ्लेक्ट होके आएगा यहाँ पे,
वो तो वो कहां से कहां पे पास हो रहा है? डेंसर से रेयर, डेंसर से रेयर, मतलब पहला कंडीशन तो यहां पे फुलफिल हो ही गया। कौन सा कंडीशन बेटा बोलो? एक और कंडीशन अभी बाकी है, कौन सा कंडीशन? व्हेन एंगल ऑफ इंसिडेंस इज मोर देन क्रिटिकल एंगल, बराबर है? फिर देखो, अब जब हमारा रे ऑफ लाइट डेंसर से रेयर में जाएगा, इट विल मूव अवे फ्रॉम द नॉर्मल, अवे फ्रॉम द नॉर्मल जाएगा, मतलब दिस एंगल से क्या हो जाएगा? बड़ा हो जाएगा। अरे आई से यहाँ का आर का वैल्यू ज्यादा है ना, आई आर का ज्यादा, ये भी आर जैसा ही हो जाएगा ना, अल्टरनेट एंगल, मतलब इससे वाला वैल्यू क्या हो गया? ज्यादा, थोड़ा और ज्यादा गेटिंग में दिस, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बढ़ता जाएगा, अगले लेयर पे एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता जाएगा? बढ़ता जाएगा, बढ़ते बढ़ते एक ऐसा पॉइंट आ जाएगा व्हेन दिस एंगल ऑफ इंसिडेंस इज मोर देन क्रिटिकल एंगल, और जैसे एंगल ऑफ इंसिडेंस बिकम्स मोर देन क्रिटिकल एंगल, दोनों कंडीशन फुलफिल हो गया। कंडीशन नंबर वन, रे ऑफ लाइट मस्ट पास फ्रॉम डेंसर टू रेयर, एंड दूसरा एंगल ऑफ इंसिडेंस इज मोर देन क्रिटिकल एंगल। जैसे दोनों कंडीशन फुलफिल हो गया बेटा, यहाँ से उसका क्या चालू हो जाएगा बोलो? रिफ्लेक्शन। अब रिफ्रैक्शन नहीं होगा, रिफ्लेक्शन। और यहां से बेटा मान लो कोई पर्सन अपने सर पे ऐसा मटकी लेके आ रहा है, पानी का बहुत दिक्कत रहता ना उधर, और उसके आंख में रे ऑफ लाइट ऐसे इंसिडेंट हुआ, उसके आंख में रे ऑफ लाइट ऐसे इंसिडेंट होगा ना, उसी डायरेक्शन में मतलब इसी डायरेक्शन में, कहां से वो रिफ्लेक्ट होके आ रहा है बेटा बोलो? कहां से रिफ्लेक्ट होके आ रहा है? ट्री से, उसी डायरेक्शन में ट्री का क्या दिखाई देगा? इमेज। अब ट्री के नीचे ट्री का इमेज दिखाई दे रहा है, तो उसका एक ही मतलब है ना कि वहां पर वाटर है, देयर इज वाटर बिलो द ट्री, तभी तो उसका इमेज दिखाई दे रहा है, तो उसका इमेज दिखाई दे रहा है। ये दूसरा ऑप्शन भी है, ग्लास भी हो सकता, बट ग्लास होगा तो शाइन होता, तो पता चल जाएगा। गेटिंग में दिस, अगर ट्री के नीचे ट्री का इमेज दिखाई दे रहा है तो तुमको ऐसा लगेगा वहां पे वाटर। और जैसे थोड़ा और आगे आएगा, अब वो रिफ्लेक्टेड रे उसकी आंखों में नहीं आएगा, उसको क्या लगाएगा? अभी तो उधर वाटर था, अभी वाटर का, मतलब थोड़े से समय के लिए उसके माइंड पे जो फॉल्स इंप्रेशन फॉर्म हुआ, उसी को हम लोग क्या बोलते बेटा बोलो? याद रहेगा। इसका एक और एग्जाम्पल बताऊं, जिस डायरेक्शन से रेस आया उसी डायरेक्शन में हमको इमेज दिखाई देगा। कहते हैं सनराइज होने से पहले ही सन हमें दिखाई देने लगता है, और सनसेट होने के बाद तक हमें सन दिखाई देता है। सनराइज नहीं हुआ है उसके पहले हमें सन दिखाई दे, और सन सेट नहीं हुआ है, या सॉरी सनसेट हो गया है उसके बाद भी हमें सन दिखाई देता। कैसे? ट्राई टू अंडरस्टैंड इस कॉन्सेप्ट को। क्या है? मान ले बेटा ये हमारा अर्थ है, इस अर्थ पे तुम यहाँ पे चुपचाप बैठे हो बेटा, सुबह सुबह अपने छत पे बैठे हो, सन कहाँ पे बेटा बोलो? यहाँ पे कहीं पे सन है, सनरेज तो एवरी पॉसिबल डायरेक्शन में जाएंगे कि नहीं, बट सन के सराउंडिंग वाला पार्ट क्या होगा? बहुत ठंडा होगा। अरे हाँ तो बोलो, हाँ बोल रहा है। अरे सन के सराउंडिंग में ठंडा रहेगा, बहुत ज्यादा गर्म रहेगा। हाँ, अब सन से हम जैसे दूर जाएंगे हमारा मीडियम क्या होता जाएगा? कूल होता है, दूर जाएंगे तब, मतलब अगर कोई भी रे ऑफ लाइट सन से अर्थ की तरफ आ रहा है, मतलब वो रेयर से डेंसर की तरफ जा रहा है, और रेयर से डेंसर की तरफ जाएगा तो उसका क्या होगा? बेंडिंग होगा कि नहीं? तो बेटा ये रे ऑफ लाइट पहले से स्ट्रेट लाइन पर सब मूव होगा, फिर बाद में उसका धीरे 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 ऐसा बेंडिंग चालू हो जाएगा, स्ट्रेट लाइन पे पास होगा उसका बेंडिंग चालू हो जाएगा, ऐसा आगे जाने से बेंड हो जाएगा। क्यों? रेयर से डेंसर में पास हो रहा है ना, और आपकी आंखों में रे ऑफ लाइट इस तरह से आएगा ऐसे, तो आपको इसी के डायरेक्शन में यहाँ पे क्या दिखाई देगा? सन, मतलब सन अभी नीचे ही है और आपको यहाँ पे दिखाई देने लगा, मतलब सन राइज नहीं हुआ उसके पहले आपको दिखाई देने लगा, और शाम के समय पे जब सनसेट हो जाता है बेटा, सनसेट हो जाता है तो सन के सारे रेस सन के अंदर आके सन पैक हो जाता है क्या? ऐसा है क्या? सनसेट होगा तो सारे रेस आ गए सन,
कि सारे डोर क्लोज हो गए, सुबह होगा फिर डोर ओपन होगा, ऐसा है क्या? ऐसा कुछ नहीं, उसमें से तो रेस हमेशा ओके ओके यहाँ देखो, अब यहाँ पे ये जो रेज है इस तरह से आएंगे और यहाँ पर आने के बाद मतलब इस तरह से हमारे यहाँ पर आएंगे तो उसके डायरेक्शन में क्या दिखाई देगा? सन दिखाई देगा कि नहीं? मतलब यहाँ पे सनराइज नहीं हुआ उसके पहले हमें सन दिखाई देने लगता और सनसेट होने के बाद तक हमें सन दिखाई देता। छाप लो फिर आगे बढ़ते हैं, जब इसे छापो इसको फिर आगे बढ़ते हैं। कमा Thank you.
सर्वे ये दूसरा वाला डायग्राम आपके नॉलेज के लिए है सर, जरूरी नहीं आपको बनाना बनाने पर प्रॉब्लम। चलो अगले पार्ट पे आते हैं, रफ करें इसे। देखो यहाँ पे प्रिंसिपल तो सबको पता ही है कैसा होता है प्रिंसिपल, देखा है, देखिए प्रिंसिपल ऐसा फ्रंट वाला ऐसे ही बैक वाला, एक ऐसा और एक ऐसा, मतलब ना दो ट्रायंगुलर शेप रहते हैं अपोजिट में और तीन रेक्टेंगुलर शेप के सर्फेसेस रहते हैं, वो हमारा प्रिज्म। उसका जो ट्रायंगुलर शेप है दैट इज कॉल्ड प्रिंसिपल सेक्शन ऑफ अ प्रिज्म, दैट इज कॉल्ड प्रिंसिपल सेक्शन ऑफ अ प्रिज्म, ठीक है। यहाँ पे प्रिज्म का प्रिंसिपल सेक्शन मतलब वो ट्रायंगुलर शेप। अब उसमें बहुत सारे टाइप्स के प्रिज्म है, दैट इज 45, 45, 90 प्रिज्म, 40, 60, 90 प्रिज्म, 60, 60, 60 प्रिज्म। क्यों? Sum of all angles of a triangle should be 180. तो 180 के combination 60, 60, 60 हो सकता है, 30, 60, 90 हो सकता है, 45, 45, 90 हो सकता है, कुछ भी इसमें से हो सकता है। Yes or no? Yes or no? तो यहाँ से जो 45, 45, 90 प्रिज्म है उसको हम बोलते हैं टोटल रिफ्लेक्टिंग प्रिज्म। एक ऐसा प्रिज्म जिसके एंगल्स 45, 45, 90 है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, बोलो, टोटल रिफ्लेक्टिंग प्रिज्म। यस और नो? यस और नो? तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, हेडिंग डालो, हेडिंग डालो सब लोग, टू डीबीए हेडिंग डालो, जैसे मिराज हेडिंग था बेटा वैसे लिखो। दूसरा एप्लीकेशन, टू डीबीए अ रे ऑफ लाइट, टू डीबीए अ रे ऑफ लाइट बाय 90 डिग्री, टू डीबीए a ray of light by 90 degree by using 45, 45, 90 degrees. चलो यहाँ देखो 45, 45, 90 प्रिज्म ब्रैकेट में लिखो, टोटल रिफ्लेक्टिंग प्रिज्म, टोटल रिफ्लेक्टिंग प्रिज्म, उसको टोटल रिफ्लेक्टिंग प्रिज्म बोलते हैं। कौन से प्रिज्म को बोलो, जिसके एंगल्स 45, 45, 90 है, याद रहेगा सबको। चलो बेटा स्केल है बड़ा वाला, एक बड़ा वाला स्केल ले लो, हमारा हमारा 45, 45, 90 प्रिज्म है, ये तो मेंशन करके देख लो 45, 45, 90 है। पूछोगे नहीं कैसे, सर आपने तो प्रिज्म भी नहीं किया, जरूरत ही नहीं है,
ये दोनों को मैंने इक्वल ड्रॉ कर दिया, तो इक्वल साइड्स के अपोजिट एंगल्स भी इक्वल होंगे, और ये तो पक्का 90 है, तो ये दोनों का सम 90 होगा, तो 90 और इक्वल इक्वल मतलब 45 45 45 45 90 की सम है। नाउ हमें डिविएट करना है रे ऑफ लाइट को बाय 90 डिग्री। सो कैसे डिविएट करेंगे एक रे ऑफ लाइट को 90 डिग्री पे, उसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक रे ऑफ लाइट को इंसिडेंट करना है नॉर्मली कहां पे, वो साइड पे जो राइट एंगल बनाते हैं, मतलब ये वाले साइड पे या ये वाले साइड पे, इस पे नहीं। अगर आपने इस पे इंसिडेंट किया ना तो वापस चला जाएगा, क्यों वापस चला जाएगा वो भी इसके बाद करेंगे आपको, बराबर है। फिलहाल अगर मुझे किसी भी रे ऑफ लाइट को 90 डिग्री पे बेंड कर देना है, जिधर जा रहा था उसे 90 डिग्री पे अगर बेंड करना है, उसको इस सर्फिस या इस सर्फिस पे क्या करना पड़ेगा, इंसिडेंट करना पड़ेगा। देखो कैसे, इसको मैं नॉर्मल इंसिडेंट कर रहा हूँ यहाँ पे लाइक दिस। इससे पहले एक छोटा सा पॉइंट में लिख के देना चाहता हूँ, क्रिटिकल एंगल फॉर ग्लास एयर इंटरफेस इज 42 डिग्री, एक्चुअली 41 डिग्री समथिंग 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 होता है, 42 डिग्री बोल दो ना, ग्लास और एयर होगा उनके लिए क्रिटिकल एंगल का वैल्यू कितना होगा 42, मतलब 42 डिग्री से ज्यादा एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा तो ही उसका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा, अदरवाइज उसका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन नहीं होगा। क्लियर है? तो यहाँ देखो एक रे ऑफ लाइट को मैंने यहाँ पे नॉर्मली इंसिडेंट कर दिया, नॉर्मली क्योंकि नॉर्मली इंसिडेंट किया तो यहाँ पे आई का वैल्यू क्या होगा बोलो, जीरो, इसके लिए आर का वैल्यू भी यहाँ पे क्या हो गया, जीरो, और सीधा सीधा पास हो जाए। ठीक है, इसको जाने दो, लिखा था ना कोई भी रे ऑफ लाइट नॉर्मल इंसिडेंट होगा तो बैंडिंग नहीं होगा, स्ट्रेट पास होगा। ठीक है, यहाँ पर आ गया बेटा। अब यहाँ पर आने के बाद इस सर्फेस पे तो नॉर्मल नहीं है ना, इस सर्फेस पे तो नॉर्मल नहीं है। अब यहाँ पे उसको दो चीजें हो सकती है, या तो नॉर्मल रिफ्रैक्शन के लिए जाएगा या टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए जाएगा, यही दो चीजें हो सकती, और कोई तीसरा ऑप्शन है ही नहीं। या तो ये नॉर्मल रिफ्रैक्शन के लिए जाएगा या टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए जाएगा। हम लोगों को चेक करना पड़ेगा क्या यहाँ पे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा, होगा तो अच्छी बात है, नहीं होगा तो नहीं भाई, तो नॉर्मल रिफ्रैक्शन का रूल है, व्हेन इट पासेस फ्रॉम डेंसर टू रेयर इट विल डू अवे फ्रॉम द नॉर्मल, तो सारा प्रोसीजर होगा। तो हमको चेक करना है कि यहाँ पे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा क्या, उसके दो कंडीशंस हैं। कंडीशन नंबर वन, रे ऑफ लाइट मस्ट पास फ्रॉम डेंसर टू रेयर, दो कंडीशन तो यहाँ पे फुलफिल हो रहा है क्योंकि डेंसर से रेयरर में पास होने वाला है। दूसरा कंडीशन, एंगल ऑफ इंसिडेंट शुड बी मोर देन क्रिटिकल एंगल, तो पहले चेक करते हैं यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंट होगा कितना, और एंगल ऑफ इंसिडेंट जानने के लिए सबसे पहले यहाँ पे क्या ड्रॉ करना पड़ेगा, नॉर्मल। तो हम यहाँ पे नॉर्मल ड्रॉ करेंगे, परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, नॉर्मल ड्रॉ करते हैं यहाँ पे बेटा, और पता चला दिस एंगल इज 45 डिग्री, 45 डिग्री। आप लोगों के सर आपको सपना है, आपको कैसा पता चला 45 है, अरे सिंपल मैथ, सिंपल ज्योमेट्री बेटा, ये नॉर्मल इंसिडेंट हुआ तो ए 90 और ए 45, ए वाला एंगल 45 होगा क्योंकि यहाँ पे मैंने नॉर्मल ड्रॉ किया है, सो टोटल एंगल इज 90, टोटल में से दिस 45, रिमेनिंग एंगल तो 45 होगा ना, और 45 42 से ज्यादा है, मतलब दिस एंगल इज मोर देन क्रिटिकल एंगल, मतलब दोनों कंडीशन फुलफिल हो गया, a ray of light is going to pass from denser to rarer and angle of incidence is more than critical angle. As both conditions are fulfilled, बोलो क्या होगा? Actually, इसको जाना कहाँ पे था बेटा बोलो? Because of rectilinear propagation, तो straight line पे जाना था. But as it passes from denser to rarer, क्या होगा बेटा बोलो?
It will bend. मतलब बेटा यहाँ पे इधर से पास हो जाएगा। आप लोगों से इधर ही से क्यों? क्योंकि अब इसका रिफ्रेक्शन तो हो नहीं रहा, रिफ्लेक्शन हो रहा है। और लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या कहता है? एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन विल बी इक्वल टू एंगल ऑफ इंसिडेंस। अब एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है? 45। तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी कितना होगा? 90 डिग्री। Because जो स्ट्रेट लाइन होता है, स्ट्रेट लाइन पे एंगल 180 डिग्री होता है, 180 डिग्री। 180 में से बेटा 90 है, तो बचा हुआ तो 90 हो गया ना। यस नो? तो बेटा ये रे ऑफ लाइट को हम लोगों ने 90 डिग्री पे क्या कर दिया? डीबी। ये सबको समझा है? पब्लिक अच्छे से समझा है? चलो दूसरा इस डायग्राम के लिए जगह छोड़ दो और दूसरा एडिंग डाल, दूसरा एडिट डालो डायग्राम के लिए जगह छोड़ो, दूसरा एडिट डालो। टू डिविएट अ रे ऑफ लाइट, टू डिविएट अ रे ऑफ लाइट, टू डिविएट अ रे ऑफ लाइट बाय 180 डिग्री, टू डिविएट अ रे ऑफ लाइट बाय 180 डिग्री 180 डिग्री पे डिविएट करना बाय यूजिंग टोटल रिफ्लेक्टिंग प्रिज्म, बाय यूजिंग टोटल रिफ्लेक्टिंग प्रिज्म। ये देखो सुन रहे हैं? ये हमारा 45 45 90, इन दोनों को इक्वल ड्रॉ कर दिया, तो दिस एंगल इज 45 45, तो हमारा 90 आई, बराबर है। मैंने बोला ना 90 डिग्री पे डिविएट करना, दैट रे ऑफ लाइट शुड इंसिडेंट ऑन द सरफेसेस व्हिच आर मेकिंग अ राइट एंगल। बट अगर 180 पे डिविएट करना है तो हाइपोटेन्यूज अपोजिट टू 90 डिग्री। चलो यहाँ पे एक रे ऑफ लाइट को इंसिडेंट करते हैं नॉर्मली। कैसे इंसिडेंट करते बेटा? नॉर्मली। जब रे ऑफ लाइट नॉर्मली इंसिडेंट होगा, जब रे ऑफ लाइट नॉर्मली इंसिडेंट होगा, नॉर्मली तो यहां तो उसका बेंडिंग नहीं होना है, यहां तो उसका बेंडिंग नहीं होना है, यहां पे तो सीधे सीधे ही पास होना है बिकॉज नॉर्मल इंसिडेंस। पर जब यहां पर आएगा तब यहां पे दो केसेस हो सकते हैं, या तो नॉर्मल रिफ्रेक्शन के लिए जाएगा या फिर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए जाएगा। उन दोनों में से क्या होगा वो जानने के लिए बेटा चेक करते हैं कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के दोनों कंडीशन फुलफिल हो रहे हैं कि नहीं। तो पहला कंडीशन तो सीधा सीधा फुलफिल हो रहा है, दिस इज गोइंग टू पास फ्रॉम डेंसर मीडियम टू रेयर मीडियम, तो पहला कंडीशन तो फुलफिल हो रहा है। जो दूसरा वाला कंडीशन है उसको फुलफिल करने के लिए क्या करेंगे, या फुलफिल हो रहा है या चेक करने के लिए क्या करेंगे? तो यहाँ पे नॉर्मल ड्रॉ करेंगे। क्या करेंगे? नॉर्मल। नॉर्मल ड्रॉ किया तो पता चला दिस इज एंगल ऑफ इंसिडेंस और इसका एंगल है 45 डिग्री। सेम वही कॉन्सेप्ट, नॉर्मली है तो 90 45 a 45 a 45 इसके लिए b 45, व्हिच इज मोर देन क्रिटिकल एंगल। तो दोनों कंडीशन फुलफिल हो गया तो रिफ्रैक्शन तो होगा नहीं, विल गो फॉर टोटल इंटरनल रिफ्रैक्शन। यहाँ पे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन
यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या करेंगे बेटा बोलो, यहाँ पे फिर से चेक करना है कि नॉर्मल रिफ्लेक्शन के लिए जाएगा या टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा। उसमें से पहला कंडीशन को सीधा सीधा दिख रहा फुलफिल होते हुए, इट इज गोइंग टू पास फ्रॉम डेंसर टू रेयर। अब सेकंड कंडीशन फुलफिल होगा या नहीं होगा उसके लिए आपको नॉर्मल ड्रॉ करना पड़ेगा। और जैसे नॉर्मल ड्रॉ किया तो पता चला दिस एंगल इज ऑल्सो 45 डिग्री मोर देन क्रिटिकल एंगल। कैसे पता चला 45 डिग्री है बेटा? ये 45 है, ये भी 45 है। क्यों 45? लॉस ऑफ रिफ्लेक्शन, जिस एंगल पे इंसिडेंट होगा उसी पर रिफ्लेक्ट होगा। और अगर ये 45 तो फिर ये भी 45, क्योंकि ये टोटल क्या है इधर का एंगल 90। कैसे पता चला 90? नॉर्मल ड्रॉ किया ना, 45 45 ये 45 ये 90 तो ये 45 ये 45 ये 45। यहाँ पर भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा और 45 डिग्री पे इंसिडेंट हुआ है तो 45 डिग्री पे क्या होगा? रिफ्लेक्ट हो जाएगा। यस, ये भी 45 यहाँ से जाएगा और यहाँ से वापस। यस सर, तो 180 डिग्री पे रिफ्लेक्शन हो गया कि नहीं? एक काम और करेंगे, एक और रे ऑफ लाइट को इंसिडेंट करेंगे, डेफिनेटली उसका भी ऐसे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा सब जगह पे। यस, मेरे को ऐसे ऐसे और आया ना, मान लो यहाँ पे कोई एरो या किसी पर्सन को ऐसा लाई डाउन कर दिया, टकला बॉडी तंगड़ी बेटा। अब ये जो एरे कहां से पास हुआ, उसके टकले से पास हुआ, टकला इज गोइंग टू फॉर्म ओवर हियर, बीच वाला बॉडी है एज इट इज तंगड़ी बेटा, समझ रहा है? जैसा ऑब्जेक्ट है एग्जैक्ट उसका उल्टा इमेज बना कि नहीं, उसको और क्या बोल सकते हैं? टू फॉर्म एन इन्वर्टेड इमेज बाय यूजिंग 45 45 90 डिग्री। इस 45 45 90 डिग्री को यूज करके आप इमेज का, ऑब्जेक्ट का इन्वर्टेड इमेज भी बना सकते हैं। मेरा बात सबको समझ में आया है क्या? पक्का? हाँ, अरे समझने का क्या बेटा, उसको ऐसा राइट डाउन कर दिया कौन सा? अच्छा पूरा, अच्छा एरे ऑफ लाइट इंसिडेंट होगा उस समय, यहाँ पे तो नॉर्मल इंसिडेंट होगा तो यहाँ पे कुछ नहीं होगा, सीधा सीधा पास होगा। यहाँ पर आने के बाद चेक करना है भाई, पहला कंडीशन तो ऑलरेडी फुलफिल्ड है, दूसरा कंडीशन चेक कर दे क्या एंगल 45 है, तो पता चला दिस एंगल इज 45 और हमारा क्रिटिकल एंगल ग्लास और एयर के लिए कितना 40 डिग्री, और ये 45 मतलब मोर देन क्रिटिकल एंगल, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, वहां पर भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन नीचे है। मान लो वैसे एक और रे ऑफ लाइट सेम होगा कि नहीं उसके साथ, मतलब अगर बीच में किसी ऑब्जेक्ट को प्लेस कर दिया तो हेड वाले पोर्शन से ये वाला रे पास हो रहा है, हेड यहाँ बनेगा, लेग से पास हो रहा है, लेग से यहाँ पे बनेगा। मतलब जैसा ऑब्जेक्ट है ये अगर ऐसा था तो यहाँ पे इमेज कैसा बन रहा है बेटा? ऐसा इन्वर्टेड इमेज बन गया कि नहीं? तो वही मैंने बोला कि जो दूसरा वाला ऑप्शन लिखा था ना आप लोगों ने, वहां पे और क्या लिख सकते हो? टू फॉर्म एन इन्वर्टेड इमेज बाय यूजिंग 45 45। ये सबको समझा? ड्रॉ कर लो, फिर पेरिस्कोप के बारे में बताता हूँ। और चलो पास तो नहीं हो नॉर्मल इंट्रैक्शन, यहाँ पे नॉर्मल ड्रॉ करो, उसका स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करो और वहां से आगे बढ़ो, आगे बढ़ते ना आगे जैसे
Thank you.
पेरिस्कोप क्या है? व्हाट इज पेरिस्कोप? सबमरीन्स वगैरह में यूज होता है, सबमरीन्स पे यूज होता है। बेटा हम लोग ना सबमरीन्स के अंदर बैठे थे तो बाहर क्या है वो सब देख सकते हैं ना, दैट इज व्हाट इज नथिंग बट जस्ट द पेरिस्कोप। ये जो हमारे लोग बॉर्डर्स पे रहते हैं वो लोग भी यूज करते हैं पेरिस्कोप वगैरह। क्यों यूज करते हैं? जैसे बेटा आप लोगों ने देखा होगा बॉर्डर्स पे जो लोग रहते हैं वो थोड़ा ऐसे ना बेटा यहाँ पे ऐसे बोल सकते हैं ना ऐसा, मतलब ऐसा बर्कर्स वगैरह बना लेते हैं बेटा, बर्कर्स बना लेते हैं मतलब इधर से देख सकते हो तो दीवार दीवार ऐसा बना देते हैं। क्यों ये बेटा? अभी वो लोगों को ना सामने में तो नाले की है बेकार लोग, इन लोग ना भी उनको खरीदर उधर जाके आराम पूरी ना करना है, उनको आप खड़े करके देखते रहना पड़ता है सामने कोई मूवमेंट है नहीं है क्या है कैसा है, वो एक्शन वैसा लेना पड़ता है इनको। तो बेटा मान लो यहाँ पे लोग यहाँ पे लोग है, पता चला सामने देखने के लिए ऐसा उठे गोली आए गोली है होता है ना बेटा, ऐसा भी तो होता है ना, भूल चुन हो गया उनका क्या ले? बैठे बैठे यहाँ बैठना भी है और आगे की सारी चीजों को देखना भी है, दोनों भी चीजें कर दी है। कैसे कर पाएंगे बेटा? देखो पेरिस्कोप के हेल्प से, यहाँ पे अगर पेरिस्कोप यूज करेंगे तो नीचे बैठे बैठे यहाँ की सारी चीजों को पता भी चल जाएगी। देखो कैसे पेरिस्कोप कैसा रहता है, यहाँ देखो और यहाँ पे बेटा ऐसा मान लो पूरा ऐसा पानी नहीं है, ऐसा सरफेस है, ऐसा सरफेस है ठीक है, ये पूरा सरफेस यहाँ पे पेरिस्कोप लगा दिए। और मान लो इधर से कोई सांप का भाई का सांप घर लेके आ रहा है, सांप का भाई ऐसा कोई बैठे हुए नीचे सरफेस के नीचे भरपूर बीच में समझने का कोशिश कर, अब एक रे ऑफ लाइट उसके टकले से पास होगा यहाँ से टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा यहाँ पे और यहाँ से भी
यहाँ पे बराबर है, उसके पैर से लेकर रे ऑफ लाइट ऐसे बेटा, उसके सर से रे ऑफ लाइट पास हो रहा है ना, ये वाला उसके सर से पास हो रहा है, या तो उसका सर फॉर्म हो जाएगा, मतलब वो जैसा भी है जो भी घर लेके आ रहा है, जैसा भी है बेटा वैसा का वैसा इमेज यहाँ पे बन जाएगा, अलर्ट हो जाएंगे लोग, ठोक देंगे उसको, बड़ा पॉइंट सबको समझ में आ रहा है क्या बोला? हाँ मतलब इस पेरिस्कोप से क्या होगा, हम यहाँ बैठे हैं बड़े दर की सारी चीजें दिखाई दे रही, हम सबमरीन्स के अंदर है बट उस पेरिस्कोप से सब मतलब बाहर की चीजें अच्छे से दिखाई दे रही, व्हाट इज द यूज ऑफ पेरिस्कोप, याद रहेगा इसको भी ड्रॉ कर लो पेरिस्कोप। फिर हम लोग आ जाते हैं पेरिस्कोप, फिर हम लोग आ जाते हैं किससे बेटा बोलो, ऑप्टिकल पाइकोस्ट्रेट, फोटो तो बहुत दिन के बाद दिखा सुनेंगे सब प्लीज, या ऑप्टिकल फाइबर प्लस अच्छा अपना सब लिखना बंद करो, पहले नोटबुक बुक सब पहले बंद करो, सुनो मेरी बात ध्यान से, ऑप्टिकल फाइबर इम्पोर्टेंट वन है, मेरा समझने का कोशिश करो एक्चुअली क्या ऑप्टिकल फाइबर। देखो ऑप्टिकल फाइबर वो है
जिसको यूज करके हम 5G और 6G 8G 10G की बात कर रहे हैं। इसके बिना जो हम लोग बोलते हैं ना हमारा नेट का जो स्पीड है, आज हम लोग 4G पे तो अटके पड़े ना, अपना इधर 4G है, अरे 5G बोलते हैं, आया ना। देखिए बेटा हम लोग जो 6G 8G की जो बात कर रहे हैं फ्यूचर में ऑन द या विद द हेल्प ऑफ ऑप्टिकल फाइबर वन, इसके बिना पॉसिबल नहीं है बेटा। तो एक तो कम्युनिकेशन में इसका यूज होता है, अगर आप लोगों को याद होगा पहले आप लोगों के घर में जब आप चिंटू मिंटू थे छोटे छोटे थे बेटा, तो बेटा आपके घर में केबल का कनेक्शन आता था, केबल का लाइन आता था बेटा, ऐसा ब्लैक सा एकदम पतला सा वायर होता था, ठीक सा। उसके बाद देखो आप लोगों ने देखा होगा रोड वगैरह पे मोटे मोटे केबल्स वो लोग ऐसा खड्डा खोद के अंदर बिछाते, उसको देखा होगा आप लोगों ने। अब उसके जगह पे ऑप्टिकल फाइबर आ रहा, पता बेटा उसको ना वो बहुत हैवी होता था, ऑप्टिकल फाइबर सॉरी ऑप्टिकल नहीं फाइबर नहीं वो वायर्स वाला केबल बहुत हैवी, कम से कम 50-60 लोग लगते थे उसको मूव करने के लिए, इधर से उधर सेट करने के लिए। बट ऑप्टिकल फाइबर बहुत हल्का बेटा, आजकल तो स्टार्ट हो गया रहेगा, आजकल तो बेटा हमारे घर पे मोस्टली जो नेट का कनेक्शन है सब ऑप्टिकल फाइबर के थ्रू ही है, गेटिंग विद दिस। आजकल तो मोस्ट ऑफ द घरों में तो केबल का कनेक्शन है ही नहीं, सब नेट पे ही चलता आजकल, आया ना, सब नेट पे हम लोग यूज कर रहे हैं। तो ये सब जो है एक किसकी वजह से पॉसिबल हो पाया इतना फास्ट नेटवर्क, इज ओनली बिकॉज ऑफ ऑप्टिकल फाइबर। बट ये सब जो केबल्स लाइन रहते हैं ना हमारे कम्युनिकेशन सिस्टम में बहुत दिक्कतें होती है। आज सोच के देखो बेटा, आज से 4-5 साल पहले जिस दिन रिजल्ट आता था तो सर्वर ही पूरा डाउन हो जाता था, बैंक वगैरह में जाओ तो मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा बोलने को जाता है सर्वर डाउन है, ट्रांजेक्शंस बहुत लेट हो रहे हैं, लाइक दैट। अब वो सब धीरे धीरे प्रॉब्लम शॉर्ट आउट हो गया, वो सब प्रॉब्लम्स नहीं आ रहे। क्यों नहीं आ रहे? बिकॉज हम लोगों ने केबल्स लाइन को बोलते हैं ना रिप्लेस कर दिया विद द ऑप्टिकल फाइबर, ऑप्टिकल फाइबर से हमने केबल को रिप्लेस कर दिया। बेटा मुझे याद है 2005 हम लोग तभी पैदा हुए रहोगे शायद, हम लोग 2005 प्रोडक्ट होना थ्री, ओके ओके थ्री फोर रहोगे। मतलब बेटा कैसा है, तभी बाढ़ आया था बेटा, पूरा बह गया था, बोलते ना चार चार माला पानी के अंदर था, चार चार माले का बिल्डिंग पानी के अंदर आ गया था, इसी हालत है ना। पहले सुन ध्यान से मेरी बात तो सुना, अपन अपना बात तो सुन लेना पहले मेरी बात। कैसा है उस समय पे मेरे को लग रहा है 4-5 बजे के बाद, 4 बजे के बाद जो कम्युनिकेशन बंद हुआ लोगों, फिर दूसरे दिन समझ लो कि 11-12-1 बजे के आसपास फिर थोड़ा थोड़ा कम्युनिकेशन स्टार्ट हुआ। वो तब हुआ क्या, सब जगह न्यूज फैलने लगा कि भाई बाढ़ आ गया बाढ़ आ गया। अब कितने सारे लोग हैं मुंबई में, सबके रिलेटिव कहीं ना कहीं तो है ना, उनके वेल विशर्स कहीं ना कहीं तो है ना, वो सब कॉल करने को लगे और बेटा नेटवर्क ऐसा डाउन हो गया, मतलब पूरा ऐसा बोलते ना पूरा सा जाम टाइप हो गया, कि बोले बोलते ना एकदम मतलब कम्युनिकेशन बंद ही हो गया, सिर्फ कोई किसी के साथ कम्युनिकेट ही नहीं कर पा रहा। उसके एक साल के बाद ही आई थिंक सो शाम के समय पे 5 से 5:15 के बीच में 5-7 जगह पे ना 5 मिनट के डिफरेंस में 7 जगह पे बम ब्लास्ट हो ट्रेन में। वो टाइम कौन सा, 5 बजे सबका घर आने का टाइम है बेटा। तो जिसको पता चलेगा सब कॉल करने को लगेंगे कि नहीं बेटा, ना मेरे को लग रहा है 6-7 बजे से लेकर रात को 1:30-2 बजे तक ना किसी का कॉल नहीं लग रहा। क्यों नहीं लग रहा था, पूरा नेटवर्क चॉकअप हो गया, पूरा नेटवर्क चॉकअप हो गया। मैंने बताया ना रिजल्ट्स वगैरह रहता है, जितना नेट का यूज उतना तो चलता ही रहता है, अपार्ट फ्रॉम दैट सब लोग भाई रिजल्ट डिस्कस, इतने सारे बच्चे रहते हैं सब उसी को सर्च करते रहते हैं, उसमें क्या होता है नेटवर्क पूरा चॉकअप हो जाता है। बट अब ऐसा सा प्रॉब्लम नहीं आ रहा बिकॉज हम लोगों ने ऑप्टिकल फाइबर यूज कर लिया, ठीक है। एक तो ये वाला इसका यूज मैं बता रहा हूँ कम्युनिकेशन सिस्टम है, इसका ऑप्टिकल फाइबर ये है क्या कैसे बनता है बाद में डिस्कस करेंगे, पहले इसका यूजेस बता दो आप लोगों। दूसरा इसका यूज है मेडिकल में बेटा, पता है पहले बाईपास सर्जरी वगैरह होता था हार्ट का या बॉडी के अंदर, मतलब बॉडी को ऐसा बोलते हैं ना ऐसा ऑपरेट करना पड़ता था। अब बॉडी को बिना ऑपरेट किए ही मतलब बोलते हैं ना लेजर ऑपरेशन हो रहे हैं, मतलब क्या हो रहा है हमारे बॉडी में एक छोटा सा होल कर देते हैं,
उस ऑप्टिकल फाइबर को बॉडी के अंदर डाला जाता है, ऑप्टिकल फाइबर बॉडी के अंदर डाल के देखो ना कभी कैसा हार्ट वगैरह में कहीं ब्लॉकेज है कैसे देखो ना पेन से निकलता है सबको ऐसा कैंप मतलब समझ रहे हैं दिखता ना कभी ऐसा वो सब चीजें हो रही है वो सब ऑप्टिकल फाइबर है वो सब ऑप्टिकल फाइबर उसके हेल्प से ये सारी चीजें हो पा रही है। मेरा बात सबको समझ में आ रहा है कभी कभी मान लो ऐसा स्टमक वगैरह में साइड में कुछ प्रॉब्लम है ऑप्टिकल फाइबर को सा ओवल से सब पेट के अंदर सब बॉडी के अंदर इंसर्ट करते हैं क्योंकि उसमें लाइट भी रहता है हमारे बॉडी में ट्यूबलाइट तो नहीं लगा अंधेरा ही रहेगा ना कैसे लाइट नहीं आ रहा तो अंधेरा ही रहेगा ना बेटा तो ये अंदर जाता है लाइट लाइट अंदर की चीजें भी दिखाई देती है क्या प्रॉब्लम हुआ भी हमें पता चलता है और उसको कुछ ऑपरेट करना है तो उसी के थ्रू उसको ऑपरेट भी कर देते हैं मतलब इस ऑप्टिकल फाइबर का यूज कहाँ कहाँ पे है मेडिकल में कम्युनिकेशन मेरी बात सबको समझ में आ रही है ऑप्टिकल फाइबर है ही बनाते कैसे इसको देखो देखो ये हमारा है ग्लास फाइबर और उसके सराउंडिंग में कैसा रहता है इससे मान लिया हमारा ऑप्टिकल फाइबर है तो उसको ऐसा चारों तरफ से ऐसा कवर करके ना एक मटेरियल रहता है जिसको क्लेडिंग बोलते हैं जैसे अब ये वाला पार्ट है बीच वाला पार्ट ये है ग्लास फाइबर ये है ग्लास फाइबर समझो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन और जो ये वाला पार्ट है ये हो जाएगा ग्लास क्लेडिंग इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू एंड म्यू वन इज मोर देन म्यू टू मतलब बीच वाला डेंसर उसका सराउंडिंग में रेयर है तो क्यों इस ग्लास क्लेडिंग को यूज करते हैं ग्लास फाइबर के सराउंडिंग में ताकि दूसरा वाला कंडीशन फुलफिल हो सके अ रे ऑफ लाइट मस्ट पास फ्रॉम डेंसर मीडियम टू रेयर मीडियम म्यू का मतलब डेंसनेस होता है आज ही डिस्कस किया था ना जितना ज्यादा म्यू है मतलब उतना ज्यादा डेंस है इसका एक डेंसर है रेयरर है तो उस डेंसर मीडियम के सराउंडिंग में हम लोगों ने रेयरर मीडियम को क्या कर दिया यूज कर लिया ताकि दूसरा वाला कंडीशन भी क्या हो जाए फुलफिल हो जाए ठीक है और अब यहाँ पे एक रे ऑफ लाइट को जब इंसिडेंट करेंगे तो यहां से उसका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन आ गया बाहर दूसरे साइड से मेरा बात सबको समझा इस तरह से लाइट एनर्जी होने दो लाइट एनर्जी क्या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक भी और हमारे कम्युनिकेशन में भी जो यूज होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक भी पूरा का पूरा एनर्जी यहाँ से यहाँ पर आ जाएगा कि नहीं तो इस तरह से बेटा हम लोग इस ऑप्टिकल फाइबर को यूज करते हैं और इस ऑप्टिकल फाइबर को इस तरह से बनाते हैं कि एक डेंसर मीडियम उसके सराउंडिंग में रेयरर मीडियम ताकि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन वाला कंडीशन फुलफिल हो जाए और यहाँ पे भाई जो एनर्जी यहाँ पे वहां का वो यहाँ का एनर्जी यहाँ पर पास ऑन हो जाए। अब इसके बाद आपके मन में ना मेरे हिसाब से दो क्वेश्चन आना चाहिए आपके मन में। पहला क्वेश्चन कि सर इस ग्लास फाइबर के सराउंडिंग में मैं बोल रहा था कि यहाँ पे इस फाइबर के सराउंडिंग में ऑलरेडी एयर तो है ही है ना एज अ रेयर मीडियम
तो सर ये ग्लास क्लेडिंग की क्या जरूरत, ऑलरेडी ग्रेनर मीडियम है वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो काय को जीव वाला त्रास सर इस क्लेडिंग वगैरह। और दूसरा काय को इसका भी त्रास, फाइबर ना क्लेडिंग ना डोक्याला ताप, उससे अच्छा सीधा सीधा सर दो पैरेलल ग्लास यूज करो ना, दो पैरेलल ग्लास आया गया आया गया आया गया तो आया ना, स्लिम मिरर्स यूज कर लो सर, काय को इतना झमेला पालने का। अभी दोनों क्वेश्चंस का आंसर दो, देख ये बात आपको भी पता है कि ग्लास और एयर का क्रिटिकल एंगल का वैल्यू 42 डिग्री है, मतलब यहाँ पे रे ऑफ लाइट, यहाँ का रे ऑफ लाइट यहाँ पे नॉर्मल है ना बीच में, दिस एंगल इज 42 से ज्यादा होगा देन ओनली इट विल गो फॉर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। अगर 42 से कम एंगल हो गया वो रिफ्रैक्ट हो जाएगा, उसका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा। बेटा वैसे भी हम लोगों ने पढ़ा है ना, नॉर्मल रिफ्लेक्शन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, नॉर्मल रिफ्लेक्शन एंड टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। अगर यहाँ पे नॉर्मल रिफ्लेक्शन अगर हो रहा है, समझो यहाँ पे 100% एनर्जी आया, कितना बेटा 100%, तो 100% एनर्जी का यहाँ पे 50% एनर्जी आएगा, बाकी का तो बीच में रह जाएगा। क्यों? यहाँ पर इंसिडेंट हुआ, यहाँ पे कुछ पार्ट रिफ्रैक्ट होगा, बचा हुआ पार्ट रिफ्लेक्ट होगा, यहाँ पर भी कुछ रिफ्रैक्ट हो गया, बचा हुआ पार्ट रिफ्लेक्ट होगा, ऐसे करते करते बहुत कम एनर्जी यहाँ पर आएगा। तो इसके लिए हम नॉर्मल रिफ्लेक्शन वाला प्रोसेस में जाएंगे ही, हमको क्या यूज करना है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, ताकि जितना एनर्जी हम लोगों ने यहाँ पे इनपुट किया पूरा का पूरा एनर्जी वहां पे चला जाए, उसमें भी कुछ एनर्जी जरूरी नहीं कि पूरा का पूरा चला ही जाएगा, मतलब पता है ना बेटा, कुछ रेस मान लो क्रिटिकल एंगल से कम एंगल पे इंसिडेंट हो गए तो उनका तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा ही ना, वो तो रिफ्लेक्ट होकर इतनी रह जाए। इसके लिए इसके सराउंडिंग में ऐसा मटेरियल यूज करेंगे कि उन दोनों के कॉम्बिनेशन के लिए क्रिटिकल एंगल का वैल्यू बहुत कम हो जाए। उसके बाद हम डेरिवेशन करेंगे क्रिटिकल एंगल का, उसका रिलेशन है रिफ्रेक्टिव इंडेक्स के साथ। तो हम ऐसे मटेरियल्स को यूज करेंगे कि क्रिटिकल एंगल का वैल्यू क्या हो जाए, बहुत कम, और किसी भी एंगल पे वो इंसिडेंट हो तो इट कैन गो फॉर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। समझा? ये हम लोगों ने मटेरियल को यूज किया। और दूसरा प्लेन प्लेन रिफ्लेक्शन में क्या होगा, पूरा का पूरा एनर्जी दूसरे साइड नहीं पहुंच पाएगा, इसके लिए हम लोग इस ऑप्टिकल फाइबर को यूज करते हैं। और कहां कहां यूज करते हो मैंने आपके साथ डिस्कस किया, होप यू आर गेटिंग माय दिस, सबको मेरी बात समझ में आई है। प्रॉब्लम इस ऑप्टिकल फाइबर को बिल्कुल अपने वो कोर्स को सीखना चाहते हो, मतलब इसके साथ काम ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन और उसका एप्लीकेशन दोनों खत्म हो गया बेटा। अब हम लोगों को अगले पॉइंट पे आना रहेगा। Thank you.
Okay, so bye then. Thank you.